नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपसे बड़े बूढ़ों बच्चों हर किसी में होने वाले कफ और खांसी की समस्या के बारे में बात करने जा रही हूँ। अपनी प्रैक्टिस के दौरान मैं और मेरे कलीग डॉक्टर जो आयुर्वेद के विशेषज्ञ थे, ऐसे बहुत सारे लोगों से मिलते थे जो लंबे समय तक खांसी और कफ से परेशान रहते थे और एलोपैथ का ट्रीटमेंट करा रहे होते थे। दोस्तों, एलोपैथ में होता क्या है? नॉर्मली हमें डॉक्टर कफ सिरप और एंटी एलर्जिक ही तो देते हैं, जो अगर हम काफ़ी लंबे समय तक प्रयोग करें तो उसका साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिलता है। और बच्चों को तो हम ज़्यादा लंबे समय तक इन दवाओं को दे भी नहीं सकते। ऐसे लोगों को हमने आयुर्वेद की कुछ मेडिसिन के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में भी बताया जिस पे आयुर्वेद भी भरोसा करता है और हम सब भी भरोसा करते हैं। अजवाइन, जी हाँ अजवाइन, इसके गुणों को तो आप और मैं हर कोई जानता है। हमने उन्हें अजवाइन को यूज करने का तरीका बताया। जब हम काफ़ी हद तक खांसी और कफ से परेशान रहते हैं और कफ को आसानी से हम निकाल नहीं पाते, तो हमें क्या करना चाहिए? एक पैन में पानी को बॉईल करिए और उसमें 1 टीस्पून अजवाइन को डालिए। जब अजवाइन पूरी तरह से पानी के साथ बॉयल हो जाए और उसका कलर उसमें मिक्स हो जाए, तो उसका भाप आप उस व्यक्ति को दीजिए जो इस समस्या से परेशान है, या फिर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक स्टीमर है तो उसमें भी आप इस अजवाइन को डाल के उससे स्टीम ले सकते हैं। दिन में 4 बार इस स्टीम को लीजिए, स्पेशली रात में सोने से पहले। आप खुद ही इसके चमत्कारिक प्रभाव को देखेंगे। दूसरी चीज़, कई बार ऐसे लोग जिनमें कफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, चेस्ट कंजेशन होता है, उन्हें कफ की वॉमिट होने लगती है, और या फिर ठंड में बच्चों को ठंड लग जाता है और उससे भी वो उल्टियाँ करने लगते हैं। उनको रोकने का भी एक ही सरल उपाय है, अजवाइन। 1 कप दूध में थोड़ी सी अजवाइन को बॉयल करिए और जब वो दूध 1/4 हो जाए तो गुनगुना होने पर उसे पी लीजिए। इसका भी आप बहुत ही जल्दी लाभ देखेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा बताए गए किसी भी उपचार से फ़ायदा होता है तो हमें कमेंट बॉक्स में अपना पॉजिटिव फीडबैक देना ना भूलें और वीडियो को और लोगों से भी शेयर करना ना भूलें। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी करिए, ताकि जब भी हम कोई इस तरह की जानकारी लेके आएँ तो आपको पता चल सके। मिलते हैं फिर अपने नए किसी उपचार को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।